गाय काऊ जो दूध देती है, इसका गोबर और मूत्र खेती में काम आता है। यह बच्चों हिरण डियर कुछ जगह फार्म में पाले जाते हैं मांस और सींग के लिए। यह बच्चों याक जो दूध ऊन और सामान ढोने में काम आता है, खास करके पहाड़ी इलाकों में। यह बच्चों बिल्ली कैट जो चूहे पकड़ती है और अनाज बचाती है। यह बच्चों मुर्गी हैन जो अंडे और मांस देती है। यह बच्चों हंस स्वान जो सुंदर और खेतों में कीड़े मकोड़े साफ करती है। यह बच्चों अल्पाका जो मुलायम ऊन देने वाला जानवर है। यह बच्चों भेड़ ऊन देती है और ये दूध भी देती है। यह बच्चों बतख डक जो अंडे देती है और पानी में खेतों के कीड़े भी खाती है। टैली छोटा लेकिन मजबूत बच्चों और हल्के कामों के लिए होता है।